हेलो गाइस, यूट्यूब के गुरुकुल हब चैनल में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज से लेकर कुल मिलाकर अगले 5-6 दिन के लिए मैं मैथ्स को रोक रहा हूं। जो मैं मैथ्स की क्लास ले रहा था कंटिन्यू, प्रॉफिट एंड लॉस हमारा कंप्लीट हो चुका है, तो उसकी जगह अब ये आपको 5-6 दिन के लिए दिल्ली पुलिस का जो एग्जाम है, लगातार स्टूडेंट्स की रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर दिल्ली पुलिस के लिए कुछ स्पेशल 15-15 क्वेश्चंस की सीरीज बना दीजिए। तो वही मॉडल टेस्ट रूप में मैं 15-15 क्वेश्चंस आपको यहां पर प्रोवाइड करा रहा हूं। ये एसएससी जो दिल्ली पुलिस अब इस बार एग्जाम हो रहा है उसके लिए संभावित क्वेश्चन है। तो आज की वीडियो में मैं आपको 15 ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगा जिनके आने की पूरी पूरी संभावना है। अगर क्वेश्चन डिक्टो ऐसा नहीं आएगा तो इससे मिलते जुलते क्वेश्चन आएंगे। तो अगले आने वाले कुछ दिन, करीब करीब 5-6 दिन, मैं यही इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके सामने लेकर आऊंगा। ठीक है गाइस, तो स्टार्ट करते हैं। हमारे पास जो क्वेश्चन है कि 3 अंकों की सबसे बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जो 35 से पूर्ण रूप से विभाज्य है। अब 35 से पूर्ण रूप से विभाज्य है 3 अंकों की सबसे बड़ी संख्या, और 3 अंकों की सबसे बड़ी संख्या होती है 999। तो आपको करना क्या है, इसे 35 से डिवाइड करना स्टार्ट करेंगे तो कितना होगा, 35 दूनी 70, ठीक है, 2 9 29 यहां पर बच जाएगा, 9 ऊपर से उतार लेंगे और ये जाएगा 8 टाइम्स 35 अट्ठे 280। अब यहां से जो बचेगा हमारे पास रिमाइंडर कितना बचेगा, 19, यानी कि 19 बच जाएगा। ठीक, अब एक चीज पर ध्यान देंगे, ये रिमाइंडर हमारा 19, उसके बाद ये भाग यहां पर नहीं जाएगा, यानी कि अगर 999 19 कम होता तो ये पूरी तरह से डिवाइड हो जाता है ना। 999 में 19 अगर कम होता यानी कि रिमाइंडर तब बचता ही नहीं, तो क्या करना है, 999 से 19 माइनस करेंगे, क्या होगा, 980, 980। तो ये वो संख्या है जो बड़ी से बड़ी है और 35 से पूर्ण रूप से विभाज्य। हमारे पास ऑप्शन दिया हुआ है डी ऑप्शन, डी ऑप्शन हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, समझ में आया क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन है, वो भी कुछ इससे मिलता जुलता ही क्वेश्चन है, एक ही कॉन्सेप्ट के साथ है कि 3000 में से किस न्यूनतम संख्या को घटाने पर यह 7, 11 और 13 से पूर्णतः विभाजित हो जाएगी। तो हमें सबसे पहले क्या करना है, 7, 11 और 13 का एलसीएम निकालना होगा। अब एलसीएम तो इसमें नहीं निकलेगा क्योंकि सारी ही वैल्यू अलग अलग है, तो यहां पर इनकी तीनों की आप मल्टीप्लाई कर लीजिए, यही इसका एलसीएम होगा। 77, 11 7 77 इंटू 13, 13 7 91, 9 और 13 7 91 और 9, ये हो जाएगा 1001। ठीक, अब 1001 से आपको डिवाइड करना है किसको, 3000 को। तो कितनी बार में जाएगा, 2 बार में जाएगा, 2002, और आपके पास क्या बचेगा, 998, 998 आपके पास रिमाइंडर आ जाएगा। पूछा क्या है उसने कि 3000 में से किस न्यूनतम संख्या को घटाने पर यह 7, 11 और 13 से पूर्णतः विभाजित हो जाएगी। तो यानी कि अगर 3000 में से 998 को हम घटा दें तो वह पूरी तरह से विभाजित हो जाएगी। तो इस बार जो रिमाइंडर आया है वो हमारा आंसर होगा। पिछले वाले क्वेश्चन में 19 को हमने रिमाइंडर जो आया था उसको 999 में से माइनस करना था, तो वो आंसर था। यहां पर उस रिमाइंडर को भी पूछा कि कौन सी संख्या घटाई जाए, ये पूरी तरह से डिवाइड हो जाए, तो 998 आंसर हो जाएगा। ठीक, तो ये 2 क्वेश्चन। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, अपने थर्ड क्वेश्चन पर। पूर्ण रूप से जल से भरे एक पात्र का वजन 16.5 किलोग्राम है। पात्र का 1/4 भाग जब भरा होता है तो इसका वजन 5.25 किलोग्राम होता है। खाली पात्र का वजन क्या होगा। देखिए यहां पर हम खाली बर्तन को मान लेते हैं x, वेट उसका मान लेते हैं, ठीक है, और पानी का वेट मान लेते हैं y। समझ में आई ये वाली बात कि हमने खाली बर्तन का वेट मान लिया x और पानी का वजन मान लिया y, और जब बर्तन पूरी तरह से पानी से भरा है यानी कि x प्लस y, तो वो हो जाता है 16.5। सेकंड है कि पात्र का 1/4 भाग भरा हो। अब वजन तो उतना ही रहेगा बर्तन का, तो बर्तन में तो उतना ही वेट होगा, ठीक है, लेकिन पानी का वजन पहले के मुकाबले 1/4 हो जाएगा, यानी कि y/4, और नीचे लिखेंगे 5.25। इसको माइनस कर देंगे, माइनस करने से x से x कैंसिल हो जाएगा, y में से y-4 माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, 3y/4, और यहां से 16.5 में से 5.25 माइनस करेंगे तो कितना होगा,
11.25 11.25 आएगा। 3 से काट लीजिए, 3 तिया 9, 3 सत्ते 21, 3 पंजे 15, 3.75। तो y हो गया 3.75 में हम 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा 4 तिया 12 और 75 जगह 300 यानी कि 12 और 3 15। y बराबर आ गया 15, यानी कि पानी का जो वेट आ गया वो 15 केजी आ गया। 15 केजी पानी का वेट है, खाली पात्र का वजन हमसे यहां पर पूछा गया है। तो ऊपर वाला जो इक्वेशन है हमारी x प्लस वाई इज इक्वल टू 16.5, यहां से x की वैल्यू फाइंड कर लेंगे, यानी कि क्या करेंगे 16.5 में से 0.5 में से 15 माइनस करेंगे तो 1.5 केजी आंसर आ जाएगा। तो 1.5 केजी ये हमारा राइट आंसर होगा, जो कि हमारा फर्स्ट ऑप्शन हमें दिया गया है। समझ में आ गया ये वाला क्वेश्चन? सिंपल, आपको x प्लस वाई रखना है, यानी कि बर्तन का वजन और पानी का वजन, और फिर बर्तन का वजन और पानी अब पहले से 1/4 हो गया, y/4 रखना है। x और y की वैल्यू अलग अलग फाइंड आउट कर लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फोर्थ क्वेश्चन की यदि 80 गाय घास के 30 गट्टरों को 9 दिन में खा लेती है तो 120 गाय घास के 150 गट्टरों को कितने दिन में खा लेगी? तो 80 गाय हैं, 80 दिन कितने हैं 9, वर्ग को नीचे रखते हैं 30 इज इक्वल टू, और इधर रखेंगे हम 120 इंटू डी हमें निकालना है यहां पर, और हमारे पास गट्ठर हैं 150। 30 से 150 5 टाइम कैंसिल हो जाएगा, और 40 दूनी 80 और 40 तिया 120 और 3 तिया 9, तो ये हो जाएगा 3 दूनी 6 और 6 पंजे 30, 5 की मल्टीप्लाई हो जाएगी ना ऊपर जाकर, तो 30 डेज आंसर आ जाएगा, जो कि हमें सी ऑप्शन दिया हुआ है। तो इस तरीके से ये हमारे 3 और 4 क्वेश्चन को सॉल्व हो जाते हैं। ठीक है, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि साझेदार ए, बी और सी किसी साझेदारी में क्रमशः 3800 रुपए, 4000 रुपए तथा 4200 रुपए निवेश करते हैं। 1800 रुपए के प्राप्त लाभ में से बी को मिलने वाला लाभ कितना होगा? और हमारे पास है ए, बी एंड सी। ठीक, ये है 3800 एंड 4000 एंड ये यहां पर है 4200 ये। ठीक है, 2 जीरो कैंसिल कर दीजिए, यहां से 2 जीरो कैंसिल, यहां से 2 जीरो कैंसिल, 2 से ये कट भी जाएगा तो ये हो जाएगा 19 और ये हो जाएगा 20 और यहां पर हो जाता है 21। तो तीनों ही रेशियो में आ जाएंगे, 19 रेशियो 20 रेशियो 21। अब हमें बी की वैल्यू निकालनी है, तो बी निकालना है आपको। ठीक है, बी कौन सा है 20, तो 20 को रखेंगे और बाकी इन सबको प्लस कर देते हैं। प्लस कर देंगे तो क्या हो जाएगा 60 और मल्टीप्लाई कर देंगे, जो हमारे पास टोटल प्रॉफिट आ रहा है यानी कि 1800। ठीक, तो 60 से 30 बार में कट जाएगा, 6 × 18 00 और 3 दूनी 6, 600 रुपए यहां पर बी की वैल्यू आ जाएगी। अगर ए की पूछता है तो 19/60 गुणा 1800, और अगर सी की वैल्यू पूछता है कि सी को कितना प्रॉफिट होगा तो 21/60 गुणा 1800। अलग अलग आप ए, पी, सी के अलग अलग प्रॉफिट भी फाइंड आउट कर सकते हैं। ठीक, और ये हमारा आंसर हो जाता है बी ऑप्शन। ठीक है, 6 क्वेश्चन है कि किस क्षेत्रफल का 66.67% 15 वर्ग मीटर होगा। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। क्या करना है आपको, x का 66.67% बोला है तो नीचे 100 आ जाएगा और इज इक्वल टू 15 रख लेंगे और पॉइंट हटाएंगे तो ये 0 से 0 पड़ जाएगा और x बराबर आ जाएगा यहां पर 15 0000 और 6667, और जब इसको आप डिवाइड करेंगे तो ये आपके पास आ जाएगा आंसर इसका 22.5 वर्ग मीटर। 22.5 वर्ग मीटर। ठीक है, 1,50,000 को 6,667 से आप डिवाइड करेंगे तो 22.5 वर्ग मीटर आंसर आ जाएगा, जो कि आपको सी ऑप्शन में दिया गया है। ठीक, बिल्कुल बेसिक सा क्वेश्चन है। 7वां क्वेश्चन देखते हैं कि 4 घंटे 30 मिनट और 42 सेकंड का औसत क्या होगा। देखिए 4 घंटे को आप किस में कन्वर्ट कर लेंगे, यहां आप कन्वर्ट करेंगे इसको सेकंड में। ठीक, सेकंड में कन्वर्ट करना है तो 4 घंटे को सेकंड में करेंगे। 1 घंटे में 3600 सेकंड होते हैं। ठीक है, क्योंकि 1 मिनट में 60 सेकंड और हर घंटे में 60 मिनट, तो 3600 तो सेकंड 1 मिनट में हो जाते हैं, तो 4 में होंगे 36 चौका 14,400।
प्लस 30 मिनट में कितने होंगे 1800, ये प्लस कर दीजिए, और 42 यहां पर दिए हुए हैं, तो टोटल हमारे पास कितने हो जाएंगे 2 4, ठीक, 8 4 12, 16,242, 16,242 होगा। अब ये तीन अलग अलग वैल्यू है, 4 घंटे 30 मिनट और 42 सेकंड, इसको आप 3 से डिवाइड कर लीजिए, तो आंसर हो जाएगा 3 पंजे 15, 3 पंजे 15, 3 चौक 12, 3 एकम 3 और 3 चौक 12, 5404 आंसर आ जाएगा, जो कि सी ऑप्शन दिया हुआ है। क्या किया हमने, 4 घंटे को सेकंड में बदला 14,400 हुआ, 30 मिनट को सेकंड में बदला 1800 हुआ, 42 सेकंड हमें दिया ही हुआ है, सभी को जोड़ लेंगे तो 16,242 आया। 16,242 को 3 से डिवाइड कर दिया, क्योंकि 3 अलग अलग वैल्यू है, 4 घंटे 30 मिनट और 42 सेकंड, और डिवाइड करने के बाद 5,414 इन तीनों का एवरेज आ जाएगा। ठीक, तो 5 6 7 नंबर क्वेश्चन यहां कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 6% वार्षिक ब्याज की दर से 10 वर्षों में 120 रुपए साधारण ब्याज के रूप में प्राप्त होता है, तो मूलधन क्या होगा। अब देखिए हमारे पास एक सीधा सा बेसिक सा फार्मूला है, SI इज इक्वल टू होता है P इंटू R इंटू T अपॉन 100। 120 ब्याज दिया हुआ है, P यहां पर रखेंगे और 6 यहां पर दर है, और समय हमें दिया हुआ है 10 वर्ष, और नीचे 100, 0 से 0 काट लेंगे, 6 दूनी 12, 20 बार में, और P की वैल्यू आ जाएगी 10 की 20 में मल्टीप्लाई करेंगे, 200 रुपये आंसर आ जाएगा, जो कि हमें ऑप्शन डी दिया हुआ है। ठीक, तो ये क्वेश्चन इस टाइप से सॉल्व हो जाता है। बाकी 9th क्वेश्चन पे आते हैं कि 12/21 रेशियो x और बराबर है 15 रेशियो 3/7। ठीक, तो अब होगा क्या इसमें कि 12/21 है, तो रेशियो की नीचे वाली वैल्यू नीचे वाली संख्या के मल्टीप्लीकेशन में चली जाएगी, तो ये हो जाएगा 12/21x बराबर, और यहां पर हो जाएगा नीचे वाली वैल्यू ऊपर की मल्टीप्लाई में जाएगी, यानी कि 15 सत्ते 105/3। ठीक, तो ये हो जाएगा 3 सत्ते 21, x बराबर 7 की मल्टीप्लाई कर लेंगे 105 में, और नीचे हो जाएगा, सॉरी x की मल्टीप्लाई होगी 105 में, सॉरी ये लाइन गलत हो गई, यहां पर 7x है ना, तो 7x गुणा 105 और बराबर 12, तो 7x गुणा 105 बराबर 12, तो x बराबर हो जाएगा, आप इसे सॉल्व कर लीजिए, 3 से काट लीजिए, 3 चौक 12, 3 3 9, 3 5 15, और 35 सत्ते कर लेंगे, 4/35 सत्ते, और 35 की 7 में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना बनेगा, 7 पंजे 35, 3 और 7 21 और 3 24, तो 245 हो जाएगा x का मान यहाँ पर। ठीक, तो ये सॉल्व करके जो कि हमें डी ऑप्शन दिया हुआ है 4/245 आ जाएगा। ठीक है ना। अब क्वेश्चन नंबर देखते हैं 10th क्वेश्चन की 500 प्लस 200 गुणा 4 गुणा 3 प्लस 2। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लिया। 500 प्लस 200 कितना होगा, 700 होगा, गुणा 4 और गुणा 5 भी दिया हुआ है। ठीक, तो यहां पर आप सीधे इनकी मल्टीप्लाई कर दो, 7 चौक 28, 28 पंजे होता है 140, 0 0 0, तो 14,000 आंसर हो जाएगा, जो कि आपको बी ऑप्शन में दिया। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लिए तो। और 11वां नंबर क्वेश्चन भी बहुत ही इजी सा है। 16.02 की 0.001 में गुणा करनी है, तो 16.02 की 1 में गुणा करेंगे तो वो तो वैल्यू सेम ही रहेगी, लेकिन यहाँ 2 के बाद पॉइंट है, यहाँ 3 के बाद पॉइंट है, तो 3 2 5 के बाद पीछे से पॉइंट लगा देंगे, और पीछे से 5 के बाद पॉइंट अगर लगाएंगे तो देखते हैं कि 1 2 3 4 5 बी ऑप्शन हमारा हो जाता है। ठीक, तो ये क्वेश्चन समझ में आए। अब ये नीचे वाला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। ये भी बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है कि रूट 147 प्लस रूट 27 बराबर क्वेश्चन मार्क इंटू रूट 3। अब क्वेश्चन मार्क की जगह आप कोई वैल्यू मान लो, x मान लीजिए, तो रूट 147 को आप लिख सकते हो 49 गुणा 3,
49 इंटू 3, और 49 को जब रूट से बाहर लाएंगे तो आएगा 7√3 प्लस 27 को लिख सकते हैं 9 गुणा 3 यानी कि 3√3 और x गुणा √3। √3 यहां से कॉमन ले लेंगे तो यहां बचेगा 7 + 3 बराबर x इंटू √3। √3 से √3 कैंसिल हो जाएगा और 7 + 3 कितना होगा 10, x = 10 यहां पर आ जाएगी इसकी वैल्यू की, यानी कि क्वेश्चन मार्क की जगह आपका 10 होगा। ठीक है गाइस, तो ये 12 सवाल कंप्लीट हो जाते हैं। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर देखते हैं। वैसे इसमें क्रम में है हमारे पास ये 13, 14 और 15। ठीक, तो 642 गुणा 642 1642 गुणा 1642 माइनस 442 गुणा 442 बटे 1642 माइनस 442। ऊपर क्या बनना है, ऊपर बनना है a² माइनस p²। अब a² माइनस b² ऊपर बनेगा और नीचे बनना है a माइनस b। अब a² माइनस b² क्या होता है, a प्लस बी, a माइनस बी, और नीचे वाले a माइनस बी से ऊपर वाला a माइनस बी कैंसिल हो जाएगा तो आपके पास क्या बनेगा, a प्लस बी ही बचेगा। तो आपको सिंपल इन्हें जोड़ देना है, 1642 प्लस 442, 8 8 20, सॉरी लास्ट में 4 हो गया ना, तोड़ दो 4 तो कितना हो जाएगा 2084 हो जाएगा, जो कि फर्स्ट ऑप्शन आपको दिया हुआ है। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं कि 12 वस्तुओं का क्रय मूल्य 9 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है तो कितना % प्रॉफिट होगा। ठीक, परसेंटेज प्रॉफिट निकालना है। यहाँ पर 12 वस्तुओं का क्रय मूल्य 9 वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है तो दोनों का डिफरेंस रखेंगे 3, 12 और 9 का, और नीचे रखते हैं विक्रय मूल्य वाली वस्तुओं की संख्या यानी कि 9 गुणा 100। 3 से 3 बार में कट जाएगा तो 100/3 कितना होगा, 33 सही 1/3 प्रतिशत। तो 33 सही 1/3 कितना होगा 33.3, यानी कि बी ऑप्शन यहां पर ये राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन पर। किसी व्यक्ति की वर्तमान आयु उसके पुत्र की आयु से 4 गुनी है, तो पुत्र को मान लेते हैं हम x। ठीक, तो x का 4 गुना यानी कि 4x कौन होगा, पिता। पिता की आयु कितनी होगी 4x, पुत्र की 4 गुनी। अब वो कह रहा है कि 20 वर्ष बाद वह अपने पुत्र की आयु से 2 गुनी उम्र का होगा। तो पिता तो हो गया 4x, 20 वर्ष बाद यानी कि 20 जोड़ दोगे, पुत्र है x प्लस 20 और वह हो जाएगा अपने पुत्र की आयु का 2 गुना। ठीक, अब कितना होगा 4x प्लस 20 बराबर, यहां पर मल्टीप्लाई कर देंगे अंदर 2 की, 2x प्लस 40, 2x को इधर लेकर जाएंगे 20 को इधर ले जाएंगे तो ये कितना हो जाएगा 4x माइनस 2x यानी कि 2x बराबर 20, और 2 से 20 10 बार में कट जाएगा तो x बराबर कितना आ जाएगा 10 आ जाएगा। पुत्र की ही आयु पूछी है तो 10 वर्ष आंसर आ जाएगा। अगर पिता की आयु पूछेगा तो 10 चौक 40, यहां पर 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे आपको पिता की आयु पता चल जाएगी, लेकिन पूछिए पुत्र की, चूंकि 10 वर्ष हमें फर्स्ट ऑप्शन में दिया हुआ है। तो गाइस ये थे 15 संभावित क्वेश्चन। कुछ इसी टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाने हैं। दिल्ली पुलिस का एग्जाम जो 5 दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है, तो इन्हीं क्वेश्चन की, इसी टाइप के क्वेश्चन की प्रैक्टिस कीजिए। अपनी तरफ से मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको डेली बेसिस पर ये जो 4-5 दिन है लगातार आपको इस तरह की वीडियो प्रोवाइड की जाए। ठीक है गाइस, तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसमें बताए हुए क्वेश्चन आपके समझ में आए होंगे, ट्रिक्स समझ में आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।